शहरों में लगता है कि कितना कुछ करना है, बहुत दौड़, कंपटीशन, किससे बेहतर बनना है, ये गाड़ी, वो बंगला, ये अचीवमेंट, ये अवार्ड, कितना कुछ चाहिए हमें। लेकिन जब पहाड़ों में आती हूँ तो सब खत्म हो जाता है। क्या चाहिए, किसके पीछे दौड़ना है, क्यों दौड़ना है, किससे बेहतर बनना है, क्या पालूंगी, कुछ भी कर लोगे तो इतना सुंदर तो कुछ नहीं बना पाओगे जितना परमात्मा ने ऑलरेडी बना रखा है। इस पृथ्वी से सुंदर तो कुछ है ही नहीं।